अभी हमारी एक गाय है जो रूपा, उसको बुखार जैसा सर्दी जैसा हो गया है। तो वो देखो बार बार हमारे सामने ही देखती रहती है और ये सब गायों में अलग से खड़ी रहती है। वो ये बताती है कि ऐसे हमें कुछ हो गया है, देखो ऐसे। तो ऐसे उनके अंदर भाव हो रहा है। तो अभी इसकी जो प्राथमिक चिकित्सा है, जो अपन गौशाला में क्या क्या कर सकते हैं, वो मैं आपको दिखाऊंगा इस वीडियो के माध्यम से। और ये हमारे परंपरागत दादा परदादा जो करते आए हैं वही है, और इसका हमें बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिला है, अद्भुत रिज़ल्ट मिला है। तो इस प्रकार से मैं आपको समझाना चाहूँगा, और आप भी अच्छा लगे, आपको सही लगे तो आप भी और देश के हर गौपालक तक इस वीडियो को पहुंचाइए। इससे बड़ी गौ सेवा कुछ नहीं हो सकती है, सबसे बड़ी गौ सेवा है। आप ये गौ सेवा ऑफिस में बैठ के भी कर सकते हैं, घर में बैठ भी कर सकते हैं, जेंट्स भी कर सकता है, बच्चा भी कर सकता है, बूढ़ा भी कर सकता है, और लेडीज से भी कर सकती है। सबसे बड़ी गौ सेवा है। इसको ज़्यादा जुकाम का समस्या है, सर्दी जो होती है ना, नाक से कफ आना, फेफड़े में कफ जमना, यही समस्या है। ये सिंधा नमक जो है एक तरफ से बुखार और सर्दी को सोखने का काम करता है। तो अभी जो है ना, ये करने के बाद इस गाय को यदि बुखार सही में सिर्फ बुखार ही है ना, तो पसीना पसीना शरीर हो जाएगा, और पसीने के माध्यम से जो गलत पानी है ना शरीर के अंदर वो निकल जाएगा। तो लगभग तो आप सब ये जानते हैं कि जब पसीना आता है ना तो बुखार अपने आप निकल जाता है। ये उल्टे बालों में अच्छे से फंसा देना है नमक को। खंजर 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 खाई तो कर दो। हाँ। ये आप देख सकते हैं हल्दी पाउडर है, इसको भी आप अच्छे से लगाइए। हल्दी एक एंटीबायोटिक है, और ये पसीने के और ये पीठ के माध्यम से पूरे शरीर में फैल जाएगी, और बुखार को और सर्दी को तुरंत कंट्रोल करेगी। लाइए, ये निर्गुंडी के पत्ते हैं जो कफ को तोड़ने का काम करते हैं, और ये अरडूसी के पत्ते हैं जो कफ को पूरी तरह से नाश करते हैं। अभी 2 मिनट में ये पूरा पसीना हो जाएगा। ये समस्याएं जो है ऋतु में चेंजेस होता है ना, जब जैसे कि अपना बारिश में से ठंड शुरू होना, और ठंड में से जब धूप का शुरू होना, ऐसा मौसम बनता है ना, तभी ये बुखार और सर्दी एक प्रकार से प्राणी मात्र को, इंसान को, गाय को, जैसे क्लाइमेट का चेंज का असर होता है। जैसे अभी चल रहा था ठंड और स्टार्ट हो रहा है गर्मी, तो इसके कारण जो है इसके शरीर में बहुत बदलाव होंगे। वातावरण के बदलाव के लिए इसका शरीर अभी तैयार नहीं है। जिन जिन गायों का और इंसानों का शरीर वातावरण के चेंजेस को सहन करने के लिए तैयार नहीं होते ना, उनको ये इसका तुरंत असर होता है। और इसमें पूरी सावधानी के साथ तुरंत ही ऐसे आप एक्टिव हो जाएंगे तो गौ माता को बीमारियों से रोक सकते हैं, और इनका इन्फेक्शन दूसरी गायों को लगने से भी आप रोक सकते हैं। जैसे अभी आप देख रहे हैं, गोठा तो अपना दूर है उधर, इसमें से ये गाय की थोड़ी कमज़ोरी दिखी तो हमने तुरंत इसका ऑडिट किया, बाहर ले लिया, और इसके ऊपर थोड़ा बहुत प्राथमिक जो अपने हाथ से हो सकता था ऐसा काम चालू किया। अभी इसको सर पे गरम करके छिला हुआ अदरक बांधेंगे, और थोड़ा सा अदरक का काढ़ा भी पिलाएंगे, अदरक और शहद मिक्स करके, ताकि गाय के अंदर कफ बनना ही बंद हो जाए। जय गौ माता। दोस्तों, आप सब हमें जानते हैं अच्छी तरह से, गिर गौ जतन संस्थान के नाम से हम एक यहाँ संस्थान चलाते हैं, और इसमें
आप सबका बहुत आदर और प्यार सम्मान मिलता है और गौ माता के काम में दिन पर दिन हमारा उत्साह बढ़ता जाता है। तो अभी हमें 2 बंदे हायर करने की ज़रूरत खड़ी हुई है जो डिजिटल मार्केटिंग, यूट्यूब मैनेजमेंट, वेबसाइट मैनेजमेंट, इन सब चीज़ों को जानकार हो और हमारा कॉल अटेंड करे। ऐसे 2 बंदे की ज़रूरत है, उसको हम अच्छे से सैलरी देंगे और उनको गौ माता से जुड़ने का सोनेरी अवसर है। रहना खाना सब गौशाला में अच्छी सी व्यवस्था देंगे, रहने के लिए स्नान वगैरह सभी व्यवस्था यहाँ रहेगी। तो इस प्रकार से वो यहाँ हमारे साथ जुड़ के गौ सेवा भी बन सकती है उनकी और सैलरी भी मिल सकती है। और आप हमें सीधा संपर्क कर सकते हैं, हमारा मेल आईडी भी दिया हुआ है और नीचे एक naukri.com की लिंक दी हुई है, उसमें वो जाके अपनी पूरी जानकारी और डेटा देके मेल कर सकते हैं या तो हमें फ़ोन से संपर्क भी कर सकते हैं। इस प्रकार से सब आप और सहयोग दें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाएँ और गौ माता के हित के लिए ऐसी आपको प्रार्थना। इसको जो है पपीते का पत्ता, आधा लीटर पपीते का पत्ते का जूस में आधा लीटर शहद मिलाकर पिलाएंगे तो भी इसका कफ बनना बंद हो जाएगा और एक्टिविटी में आ जाएंगी तुरंत गाय। और या तो 200 ग्राम अदरक को उबाल के उसका रस ले लेंगे काढ़ा और उसको ठंडा होने के बाद उसमें शहद मिला देंगे और उसको पिला देंगे। से ही ऐसी कोई आपको आपके हड में गाय ऐसे मालूम पड़ती है या तो बुखार जुकाम ऐसे हुआ है तो कभी ऐसा नहीं है कि तुरंत बड़ा हाई एंटीबायोटिक लगा देना चाहिए। पहले आप चाहे तो ऐसा कर सकते हैं, जैसे नॉर्मली ट्रीटमेंट अपने हाथ से होने वाली ट्रीटमेंट जो है वो ट्रीटमेंट आप कर सकते हैं। जैसे अभी मैंने एक प्रयोग बताया और उसमें और ऐड करेंगे, अभी बताएंगे आपको कि उसमें पपीते का पत्ते का जूस और शहद मिला के पिलाते हैं। इसमें आप अदरक के साथ शहद पिला सकते हैं, काली मिर्च और शहद पिला सकते हैं, अजवाइन और शहद पिला सकते हैं। तो इस प्रकार से प्राथमिक नॉर्मल तुरंत आपको कर देना चाहिए और उसको एक मलमल जैसा चारा, मक्खन जैसा नॉर्मली लूज चारा ही देना चाहिए, जो हार्ड मुंह में लगे छीले हो जाए ऐसा चारा नहीं देना चाहिए। और यदि आपको फिर इसके बाद ज़रूरत लगे तो डॉक्टर को बुला के एंटीबायोटिक देना चाहिए तुरंत। ऐसे कोई डेंजर एंटीबायोटिक का इस्तेमाल करने से काफ़ी भयंकर नुकसान भी होता है, गाय का दूध भी चला जाता है। और मेरे से तो आप टेक्नोलॉजी के माध्यम से ज़्यादा समझते हैं कि एक एंटीबायोटिक जो है वो फ़ायदा तो करता है पर नुकसान उससे भी ज़्यादा करता है। तो पहला प्रयास अपना ये होना चाहिए नॉर्मली अपने हाथ से, इसमें गिलोय का काढ़ा भी दे सकते हैं। तो ऐसे नॉर्मली प्रयोग करने के बाद आपको कंट्रोल हो जाता है। जैसे कि 1-2 दिन गाय खाना छोड़ती है तो लगभग तुरंत अपने आप रोटेशन में आ जाएगी, पर ज़्यादा जैसे 10-12 दिन हो गए खाना नहीं खा रही है तो उसके रूमिन में जो कल्चर है वो कल्चर मर जाता है, फिर से उसको डेवलप करने में थोड़ा समय लगता है। या तो आप बाहर से फ्लोराजस्ट ऐसे जो कल्चर भी दे सकते हैं, या तो कोई मरे हुए गाय बैल नंदी या तो भैंस पाड़ा उसके अंदर से जो रूमिन से रस निकलता है वो रस डाल सकते हैं। या तो दूसरी गाय जुगाली जब करती है तो उसके मुंह से जो जुगाली का लम्दा है वो लम्दा लेके आप गुड़ के साथ रख दे 1-2 घंटा मीठे पानी में, अच्छे पानी में, और फिर वो गाय को पिला दे तो वो कल्चर जो अपने आप अंदर डेवलप होने लगेगा। वो जो गाय का रूमिन का कल्चर मर चुका है वो फिर से बनने लगेगा। बाहर से ही कल्चर पिलाया हमने दूसरी गाय का या दूसरे बैल का, जैसे जुबाली करती है दूसरी गाय, उसमें से वो कल्चर ले लिया, उसको गुड़ के साथ मिला के रखा 2-3 घंटा ठंडे क्लाइमेट में एकदम नॉर्मल टेम्परेचर में, फिर लगा कि अब बढ़ गया तुरंत उसको पिला दिया तो ये जो उसके रूमिन के अंदर मरा हुआ है जो है कल्चर वो फिर से डेवलप हो जाएगा। बैक्टीरिया जो है ना वो डाइजेस्टिंग का काम ही बैक्टीरिया से होता है, वो एक टेम्परेचर तक ले जाता है अपने रूमिन की एनर्जी को और उसके बाद डाइजेस्ट होने का काम प्रक्रिया होती है। जैसे कि बैक्टीरिया गाय के अंदर जो रहा हुआ कल्चर है वो गाय के बॉडी के टेम्परेचर को मैच किया हुआ अपने आप हो जाता है नेचुरली। जैसे गाय के बॉडी के अंदर टेम्परेचर मेंटेन होना बंद हो जाता है, जैसे कि अभी बुखार में हाई टेम्परेचर हो गया, एक बुखार से कल्चर मर जाता है। एक गाय ज़्यादा दिन तक बाहर से कुछ खा नहीं सकती, जैसे गले वगैरह में कुछ हुआ है तब कल्चर मर जाता है। और एक कभी कोई ऐसा एंटीबायोटिक यूज होता है कि जिसके कारण इसका कल्चर मर जाता है। तो ऐसे समय में जब परिस्थिति उसके शरीर में बदलाव आता है ना तभी कल्चर मर जाता है, तो उसको फिर डेवलप करने का एक तरीका होता है और उस तरीके के हिसाब से डेवलप। जब जैसे कि कल्चर मर जाता है तो हमें ये पता चलता है, जैसे गाय खाना छोड़ देगी, गोबर करती रहेगी, गौमूत्र करती रहेगी, पर जुगाली नहीं करेगी, खाना नहीं खाएगी
और आपके सामने ही देखती रहेगी, मतलब वैसे पॉइंट्स बताएंगी गाय कि ये कोई अंदर दिक्कत खड़ी हुई है ऐसे। ये हल्दी, नमक और ये जो अड़ूसी के पत्ते, निर्गुंडी के पत्ते, ये सब जो हमने रखा है वो आप दिन में 2 बार 3 बार कर सकते हो, कोई उससे नुकसान नहीं है, उससे काफ़ी रिजल्ट मिलेगा और गाय को पसीना आ जाएगा और आसानी से अच्छा हो जाएगा। ये बस एक दिन छोड़ के एक दिन करेंगे ना आप, तो बस 2 दिन में तो ये सारा शरीर का टेम्परेचर सेट हो जाएगा और पसीने के माध्यम से जो खून में आई गंदगी है ना वो बाहर आ जाएगी। ये पपीते के पत्ते का रस है और इसमें जैसे 1-1.5 लीटर रस है पपीते के पत्ते का और इसमें आधा लीटर शहद मिलाया है। अब ये इनको पिलाएंगे हम। ये शहद जो है ना वो शहद भी ओरिजिनल होना चाहिए। यदि आपका डुप्लीकेट शहद होगा, चाशनी से बना हुआ शहद होगा, तो गाय को उल्टा नुकसान भी हो सकता है। ये पकड़ने का भी एक तजुर्बा ही है, ऐसे ही गाय को पकड़ना चाहिए। आप 2-3 उंगली अंदर डाल देंगे ना तो गाय हिल नहीं पाएगी ऐसे। ये 6 इंच से 7 इंच से ज़्यादा अंदर नहीं जाने देना चाहिए। कभी सांस नली में भी जा सकती है और सांस नली में जाने के बाद गाय की जान भी जा सकती है। ऐसे मजबूती से पकड़ना से जो ये दांतों के नीचे की हड्डी है ना वो आप ऐसे पकड़ लेंगे ना तो पूरे गाय हो या नंदी हो उसका शरीर कंट्रोल हो जाएगा। नहीं नहीं कम ऐसे अंदर डाल के इसके अंदर से जितना झाग निकल जाए उतना अच्छा है, जल्दी गाय ठीक हो जाएगी। नाइक नाइक जोर थी ऊंडे होती जाए हम बस करके इसके मुंह में नमक और हल्दी घिस देने से पूरा मुंह ऊंधो हाथ के પડખા માર बस। आपने पहले भी देखा था कि अब दवाई करते ही वो खाना खाने लगी थी और अभी इसका पसीना भी निकलने लगा है। चलिए हम देखते हैं। आप देख सकते हैं कि अभी इसका पसीना निकलने लगा है, ये गीला गीला हो गया सब। अभी थोड़ी देर और रहने देंगे तो ज़्यादा। देख सकते हैं आप, ये देख सकते हैं कि गाय जो है वो इस प्रकार से भाव प्रकट करती है और ऐसे जब आप इधर उधर होते हैं ना तो वो आपको आपकी चहल पहल को समझ के आपके सामने भाव व्यक्त करती है कि मेरी ये कोई समस्या है और मुझे देखो। और आप देख सकते हैं कि अभी अभी जो हमने चिकित्सा किया था, थोड़ी सी नॉर्मल चिकित्सा किया था, अभी ये वो 15 मिनट में ये गाय इस तरह से खाना खाने लगी। तो हमारा कहना ऐसा नहीं है कि एलोपैथी दवा नहीं लेना है, पर प्रथम प्रयास अपने आप करना है, उसके बाद एलोपैथी दवाई का प्रयोग करना है। जय गौ माता। दोस्तों आप सब हमें जानते हैं अच्छी तरह से, गिर गौ जतन संस्थान के नाम से हम एक यहाँ संस्थान चलाते हैं और इसमें आप सबका बहुत आदर और प्यार सम्मान मिलता है और गौ माता के काम में दिन पर दिन हमारा उत्साह बढ़ता जाता है। तो अभी हमें 2 बंदे हायर करने की ज़रूरत खड़ी हुई है जो डिजिटल मार्केटिंग, यूट्यूब मैनेजमेंट, वेबसाइट मैनेजमेंट, इन सब चीज़ों को जानकार हो और हमारा कॉल अटेंड करे। ऐसे 2 बंदे की ज़रूरत है, उसको हम अच्छे से सैलरी देंगे और उनको गौ माता से जुड़ने का सोनेरी अवसर है। रहना खाना सब गौशाला में अच्छी सी व्यवस्था देंगे रहने के लिए, स्नान
वगैरह सभी व्यवस्था यहाँ रहेगी। तो इस प्रकार से वो यहाँ हमारे साथ जुड़ के गौ सेवा भी बन सकती है उनकी, और सैलरी भी मिल सकती है। और आप हमें सीधा संपर्क कर सकते हैं, हमारा मेल आईडी भी दिया हुआ है और नीचे एक naukri.com की लिंक दी हुई है, उसमें वो जाके अपनी पूरी जानकारी और डेटा दे के मेल कर सकते हैं, या तो हमें फ़ोन से संपर्क भी कर सकते हैं। इस प्रकार से सब आप और सहयोग दें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाएँ और गौ माता के हित के लिए ऐसी आपको